लोग अक्सर मेहता कार केयर को सीएनजी एक्सपर्ट के रूप में जानते हैं, लेकिन हम सिर्फ सीएनजी कन्वर्जन ही नहीं, कंप्लीट मैकेनिकल रिपेयर्स भी करते हैं। आज इस होंडा अमेज में कॉइल और स्पार्क प्लग की चेकिंग और रिप्लेसमेंट की गई, क्योंकि जब कॉइल या स्पार्क प्लग लीक हो जाते हैं तो कार में जर्किंग, लो पिकअप, वाइब्रेशन और माइलेज इश्यूज आने लगते हैं। हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन सिर्फ पार्ट्स बदलना नहीं होता, पहले सही डायग्नोसिस करना जरूरी होता है, और वही एक्सपर्टाइज आपको मिलती है मेहता कार केयर पर। सीएनजी हो, सर्विसिंग हो या मैकेनिकल रिपेयर, आपकी कार की हर ज़रूरत का एक ही एड्रेस है, मेहता कार केयर। ज़्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कीजिए।